एक बार आप लोग ना कैबिन नॉइज सुनो ध्यान से। है ना, आई थिंक इतने में आप समझ भी गए होंगे। 90 की स्पीड पे मैंने गाड़ी चला रखी है और इलेक्ट्रिक गाड़ी है। और कैबिन नॉइस वैसे टाटा की गाड़ियों में बहुत कम आती है, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा आ रही है। क्यों आ रही है, इसके पीछे का रीज़न है। और इससे ना दो चीज़ों का इम्पैक्ट बहुत तगड़ा हो रहा है। एक तो गाड़ी की रेंज बहुत कम मिलती है किस चीज़ से, और दूसरा कैबिन नॉइज़ बढ़ जाती है। वो दिखाता हूँ किस चीज़ से। जस्ट एक बार मैं साइड में लगा देता हूँ गाड़ी एंड अब आप लोग देखना। एक ही रीज़न है दोनों चीज़ों का कि भाई इसकी रेंज कम क्यों आती है गाड़ी की, और दूसरा कैबिन नॉइज़ क्यों है। ये जो टायर्स हैं, ये जो टायर्स है ना, इनकी वजह से। एक तो आप ध्यान से बाहर निकले हुए हैं टायर्स, बिल्कुल बॉडी से भी बाहर है। जब आप एक्स्ट्रा काम करवाते हो ना आफ्टर मार्केट कोई भी, तो उसमें आपको फील होती है ये चीज़ें। जब आप हाईवे पर चलाते हो गाड़ी, पूरी आवाज़ हो जाती है।